आज हम लोग सुकम का इन्वर्टर बनाना सीखेंगे। पहले बॉडी खोल लेंगे। बॉडी खोलने के बाद में अच्छी तरह से देखेंगे कहीं जाला जाला टूटा हुआ तो नहीं है। ध्यान से पहले देखना है कहीं जाला वाला तो नहीं है। जब भी आप पीसी बोर्ड खोलेंगे तो जला हुआ देखना चाहिए। उसका बैटरी लगाएंगे हम लोग। बैटरी लगा के चेक करेंगे कुछ कुछ क्या प्रॉब्लम है। जब बैटरी का तार लगा दिए हम लोग तो आगे में पूरा लाइट जलने के बाद में ऐसे ऑन करेंगे तो यूपीएस की लाइट जल जाएगी। उसके बाद आप मेंस लगाएंगे। उसके बाद हम लोग मेंस लगाएंगे। मेन जब हम लोग लगा दिए इसी तरह आवाज़ दे रही है। इसका मतलब फ्यूज़ पीछे से गया हुआ है या फिर फ्यूज़ का होल्डर जल गया या फिर जो सर्किट बोर्ड में कनेक्टर लगी हुई है कनेक्टर जल गई है। जब कनेक्टर जल जाती है ये वाली देखिए, कनेक्टर जब जल जाती है ये वाली तो आपकी ये प्रॉब्लम निकलती है। तो इसको कनेक्टर को आप सही करेंगे। उसके बाद फ्यूज होल्डर को सही करेंगे। फ्यूज से सही करेंगे। इसी जगह पे ये प्रॉब्लम निकलता है।